यह बाघ नाव से पानी में कूदकर लड़के की ओर बढ़ने लगता है, जो लकड़ी के एक तख्ते पर फंसा हुआ था। यह देखकर लड़का घबरा जाता है और तुरंत अवसर का लाभ उठाकर नाव पर चढ़ जाता है। बाघ भी नाव पर चढ़ने की कोशिश करता है, लेकिन लड़का जोर जोर से चिल्लाकर उसे डरा देता है। लड़के के हाथ में कुल्हाड़ी होती है, लेकिन वह बाघ का सहमा हुआ और असहाय चेहरा देखकर उसे नहीं मारता। इसी तरह रात हो जाती है, लेकिन बाघ उसी अवस्था में नाव से लटका रहता है। लड़के को उस पर दया आती है और वह लकड़ी का तख्ता नीचे फेंक देता है, जिसके सहारे बाघ नाव पर चढ़ आता है, जबकि लड़का वापस उसी तख्ते पर बैठ जाता है। अगले दिन लड़का एक मछली पकड़ता है और बाघ को खाने के लिए दे देता है, जिससे बाघ उस पर हमला नहीं करता। यह देखकर लड़का साहस करता है और नाव पर चढ़ आता है। इसी तरह वह बाघ को कई दिनों तक अलग अलग प्रकार की मछलियां खिलाकर प्रशिक्षित करता है, जिससे बाघ उसे हानि नहीं पहुंचाता, बल्कि उसका मित्र बन जाता है।